अस्सलाम वालेकुम। ये डीएसपी हमारे पास ठीक होने के लिए आए हुए हैं। कैसे देखें, हम इसको लीड लगा रहे हैं तो ये नहीं चल रहा। तो इन सब डीएसपी में किसी की स्क्रीन का मसला है, तो किसी का बटन का मसला है, तो किसी की यूएसबी केबल जो पोर्ट जो ये वाली होती है ये ख़राब है, डिटेक्ट नहीं कर रही। किसी के जो है ना ये जो क्या कहते हैं बटन आता है होम वाला या ये जेड वाला या ऑन ऑफ वाला ये काम नहीं कर रहा। तो किसी का जो है ना ये वाले जैक ख़राब हैं। तो किसी भी किस्म का मसला हो तो आप हमारे पास रब्ता कर सकते हैं। कुछ देर बाद हम एक और वीडियो कुछ देर बाद आप इस वीडियो में देखेंगे कि ये सारे जो डीएसपी हैं ये मुकम्मल हर तरीके से ठीक हो गए हैं।